तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी आज की ब्लॉग में। और आज की ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूँ मैं अपने पौधालय से। पौधालय में आप देख रहे होंगे कितने सुंदर फूल खिले हुए हैं। दोस्तों आज हमने जो है पौधालय में दालचीनी के पत्तों की ब्रेकिंग की है। देखिए दोस्तों, हमें इतनी मेहनत करनी पड़ती है एक पौधा बनाने में 3 से 4 साल लग जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों पौधों की जो है इस प्रकार से हम ब्रीथिंग कर रहे हैं। और आप देख रहे होंगे इस 3 से 4 साल लग जाते हैं इतने बड़े पौध होने में, छोटी से पौध को। तो दोस्तों यहाँ जो है आप देख रहे होंगे हरा भरा, और ये मौसम जो है अचानक ही बदल गया है, बारिश फिर शुरू हो चुकी है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।